नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों, अगर आपकी कार के फ्रंट से काफ़ी ज़्यादा नॉइस आती है तो आप एक बार जो कार की जो लिंक रॉड्स होती हैं फ्रंट साइड में, तो इनको एक बार ज़रूर चेक कर लें। क्योंकि ये जो लिंक रॉड्स होती हैं तो जैसे इनकी दोनों साइड पर इसके बीच बॉल जॉइंट होते हैं, तो जब वो घिस जाते हैं तो उसकी वजह से जब गाड़ी चलती है तो इसमें से काफ़ी ज़्यादा नॉइस आने लग जाती है। आप देख सकते हैं कि लिंक रॉड की जो ये वाली साइड है, तो जो इसका बॉल जॉइंट है तो ये आसानी से मूव हो रहा है, जबकि जो इसकी दूसरी जो साइड है तो इसका जो बॉल जॉइंट है तो इसको हिलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ रहा है। तो जो इसका जॉइंट होता है लिंक रॉड का, तो ये ऐसे टाइट होना चाहिए अच्छी तरह से। और जबकि जो दूसरी इसकी ये वाली साइड है तो ये इसका जॉइंट आसानी से हिल रहा है। तो जब भी गाड़ी किसी गड्ढे वगैरह से निकलती है तो ये ऐसे लगी होती है लिंक रॉड, तो ऐसे हिलने की वजह से इसमें से आवाज़ आती है। तो आप इसमें ये इसका आप जॉइंट देख सकते हैं, ये वाला। बॉल जॉइंट तो ये जब घिस जाता है तो उसकी वजह से ये लूज़ हो जाता है, और इसी के कारण जो लिंक रॉड होती है तो इसमें से काफ़ी ज़्यादा नॉइस आने लग जाती है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जो लिंक रॉड होती है तो वो कहाँ पर इंस्टॉल होती हैं। तो ये फ्रंट में होती हैं दोनों साइड पे। तो जैसे आप देख सकते हैं कि ये लिंक रॉड है, ये मैंने नई डलवाई थी, और ऊपर से ये जो शॉकर होता है तो उसके साथ कनेक्ट होती है, अटैच होती है। और नीचे से ये जो स्टेबलाइज़र बार होता है, ये स्टेबलाइज़र बार होता है तो ये नीचे से इसके साथ अटैच होती है। ये वाला स्टेबलाइज़र बार होता है। तो ये दोनों साइड पर लिंक रॉड्स होती हैं। तो ये आप दूसरी साइड पर भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप अच्छी तरह से देख सकते हैं कि जो लिंक रॉड होती है तो वो जो उसका नीचे वाला जो हिस्सा होता है तो वो जो स्वे बार होती है तो उसके साथ कनेक्ट होता है, और जो इसकी ऊपर वाली साइड होती है तो वो जो शॉक एब्जॉर्बर होता है तो उसके साथ कनेक्ट होती है। तो ये जो आप देख रहे हैं तो ये नई लिंक रॉड है। और ये जो इसके बॉल जॉइंट हैं तो वो पूरी तरह से टाइट हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो नई लिंक रॉड है तो वो इंस्टॉल हो गई है। और अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये मैंने 450 रुपीज़ में परचेज़ की थी। तो मुझे एक और भी लिंक रॉड मिल रही थी और उसका प्राइस 300 रुपीज़ था, पर मैंने ये वाली जो लिंक रॉड है तो इसी को प्रेफर किया। तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।